मिलिए दुनिया के सबसे लकी इंसान से जिसका नाम है फ्रेंच साला। 1962 में ये जिस ट्रेन से जा रहे थे उस ट्रेन का एक्सीडेंट हो जाता है और वो ट्रेन बर्फीले पानी में गिर जाती है जिसमें 17 लोगों की मौत हो जाती है, लेकिन फ्रेंच साला बच जाते हैं। इसके बाद वो जब अपनी सबसे पहली फ़्लाइट में बैठते हैं तो उनकी सीट ऑटोमेटिकली इजेक्ट हो जाती है और वो जाके एक घास में गिर जाते हैं और वो बच जाते हैं। इसके बाद वो एक बस एक्सीडेंट में बच जाते हैं और 2 कार क्रैश में बच जाते हैं और एक बार तो उन्हें बस टक्कर भी मार देती है, लेकिन इसके बाद 2003 में उनकी लॉटरी लग जाती है और वो मिलियनेयर बन जाते हैं।